وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ ہمارے ساتھ عقیدے کی اور منہج کی کتاب ہے جس میں بہت ساری مفید باتیں ہم پڑھتے سنتے ہیں. تو آج ہمارے سامنے جو سوال ہے اس میں اس بات کا ذکر ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف بلانا یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے. دعوت اللہ، دعویٰ کرنا، لوگوں کو دین کی طرف بلانا، اصلاح کرنا، یہ ہر ایک کی ذمہ داری ہے، اس سے کوئی اپنا دامن بچا نہیں سکتا ہے. تو اس میں اس بات کا ذکر ہے کہ اس کے لیے جو طریقہ کار اپنایا جاتا ہے، جو اسلوب اپنایا جاتا ہے، وہ اسلوب ایسا ہے جس میں کوئی رد و بدل ہم نہیں کر سکتے ہیں، یا اجتہادی ہے، حالات کے حساب سے ہم اس میں رد و بدل کر سکتے ہیں، جس کو عام طور سے ہم کہتے ہیں توقیفی یا اجتہادی. تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اگر ہم توقیفی اگر مانتے ہیں تو شریعت میں اسلوب اور منہج جیسے ہے اس کو ویسے ہی رکھنا ہے، اس میں ہم کوئی رد و بدل نہیں کر سکتے ہیں. اجتہادی کا مطلب ہے کہ اسے ہم حالات کے حساب سے رد و بدل کر سکتے ہیں. سمجھ میں آ گیا؟ اچھا، تو جواب میں شیخ نے کیا کہا کہ دعوت اللہ کے مناہج توقیفی ہیں. اللہ تعالیٰ کی طرف بلانے کے جو اسلوب ہیں، مناہج ہیں، طریقہ کار ہیں، اسٹائل ہے، اس سب کے سب توقیفی ہیں. اس میں آپ اپنی منمانی نہیں کر سکتے ہیں. میں اپنی منمانی نہیں کر سکتا ہوں. اور یہ کہاں ملتی ہیں؟ تو اللہ تعالیٰ کی کتاب اور سنت رسول میں بتا دیا گیا ہے کہ ایک داعی کے اوصاف کیا ہونی چاہیے، داعی دعویٰ کیسے کرے، مصلح اصلاح کیسے کرے. یہ ساری باتیں اللہ کی کتاب اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں بڑی تفصیل کے ساتھ واضح انداز میں بتا دی گئی. اس میں ہم اپنی طرف سے کوئی چیز ایجاد نہیں کر سکتے ہیں، اس میں کسی چیز کا اضافہ نہیں کر سکتے ہیں. تو یہ مناہج جس کے بارے میں آپ بتائیں گے، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دین کو مکمل کر دیا ہے، اللہ تعالیٰ کا دین مکمل ہے، تو کسی کے لیے روا نہیں ہے کہ وہ دین کے دعوت کے راستے میں کوئی اسلوب، کوئی نیا اسٹائل، کوئی نیا انداز لوگوں کو بتائے. اگر ہم ایسا کرتے ہیں تو اس بات کا دعویٰ کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری چیزیں چھوڑ دی ہیں جس کو ہم تکمیل کر رہے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب یمن بھیجا، جب آپ یمن جا رہے تھے گورنر کی حیثیت سے، تو انہوں نے ایک بات کہی، اِنَّكَ سَتَأْتِي قَوْمًا مِّنْ اَهْلِ الْكِتَابِ، تم یمن جا رہے ہو، وہاں اہل کتاب کی قومیں بستی ہیں، فَإِذَا جِئْتَهُمْ فَدْعُهُمْ، جب تم ان کے پاس آؤ تو ان کو ایک اللہ تعالیٰ کی دعوت دو. اللہ تعالیٰ اکیلا ہے اپنی ذات میں، اپنی صفات میں، ساری چیزوں میں، اپنے افعال میں اللہ تعالیٰ اکیلا ہے، اس کی دعوت دو. اور دوسری چیز، وَأَنَّ مُحَمَّدًا رَسُولُ اللَّهِ، اس بات کی دعوت دو کہ محمد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اللہ کے رسول ہے. پہلی بات تو ہمارے سامنے آ گئی. دعویٰ میں پہلی چیز توحید کی ہوتی ہے تو بعد میں رسالت کی ہوتی ہے. فَإِنْهُمْ أَطَاعُوا لِذَلِكَ، اگر وہ اس کو مان لیتے ہیں، فَإِنْهُمْ أَطَاعُوا لَكَ بِذَلِكَ، اگر وہ لوگ یہ دونوں باتوں کو مان لیتے ہیں تو اب تیسری سیڑھی پر جانا ہے. فَأَخْبِرْهُمْ أَنَّ اللَّهَ قَدْ فَرَضَ عَلَيْهِمْ خَمْسَ صَلَوَاتٍ فِي كُلِّ يَوْمٍ وَلَيْلَةٍ، تو ان کو بتانا کہ اللہ تعالیٰ نے ان پر پانچ نمازیں دن اور رات میں فرض کر دی ہیں. یہ تیسرا درجہ ہے. پہلے تو توحید ہے، پھر رسالت ہے،
फिर इबादात के अहकाम हैं, फराइज बतलाए जाएंगे। हदीस लंबी है तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआद बिन जबल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को बता दिया। तो ये हदीस निहायत वाज़ह और सरीह दलालत करती है कि अल्लाह ताला की दीन की तरफ बुलाने के जो तरीक़े हैं, उसलूब हैं, वो सब के सब तौकीफी हैं, अल्लाह ताला की तरफ से, नबी की तरफ से बयान करदा हैं। इसमें किसी तरह का कोई रद्दबदल नहीं हो सकता। वरना अगर देखा जाए तो मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह तआला जो बहैसियत दाई जा रहे हैं, वो आज के लाखों और करोड़ों दाइयों से ज्यादा इल्म रखते थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी सवाबदीद पर छोड़ दे सकते थे कि आप जैसे चाहे दावा करें, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारी बातें वजाहत के साथ बता दी कि आपको करना क्या है, क्या करेंगे। तो ये जो मनाहिज हैं, इस सिलसिले में शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमहुल्लाह, शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमहुल्लाह से एक शख्स ने एक सवाल किया। सवाल क्या था? एक दाई था, दावा करने वाले एक साहब थे, वो कवाली गाकर लोगों को दावा करते थे और लोग उनकी कवाली में हाजिर होकर तौबा भी करते थे। तो सवाल और जवाब दोनों चीज़ें हमारे सामने हैं, दोनों चीज़ें हम सुन लेते हैं। शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमहुल्लाह से सवाल किया गया कि कुछ लोगों की जमात है जो बड़े बड़े गुनाह करती है, गुनाह कबीरा में मुब्तला है, चोरी, डकैती, रहजनी और कत्ल, शराब नोशी, ये सारी चीज़ें करती हैं, और तो वो सारे इसी मकसद से जमा होते हैं। तो एक साहब ने इरादा किया कि इन गुनाहों से उनको रोका जाए, सारे लोगों को जमा करना चाहा लेकिन जमा नहीं हुए, वाज़ो बयान में बुलाना चाहा नहीं आए। तो उन्होंने कहा कि हाँ, अलबत्ता हम ये कोशिश कर सकते हैं कि एक महफिल सिमा रखें, यानी कवाली की एक महफिल सजाई जाए। वैसे भी आज बयान वाज में कोई लोग आते नहीं हैं, कवाली अगर रखी जाए तो लोग जोक दर जोक चले आते हैं। तो यही उन्होंने भी आजमाया, चलो ये कवाली हम रखते हैं और उसमें ये होगा कि उनके सिवाय उस महफिल सिमा में गाने कवाली का इंतज़ाम करेंगे जिसमें वो तमाम लोग हाजिर होंगे जो बड़े बड़े गुनाह करते हैं, सबको हम बुलाएंगे कि भाई कवाली है, चलो हाँ कवाली की महफिल है, सिमा की महफिल है, चलो। और इस महफिल में क्या होगा, इस महफिल में दफ बजाए जाएंगे, तबले बजाए जाएंगे और मुबाह अशार गाए जाएंगे, जैसे आजकल लोगों ने अनाशीद इस्लामिया नाम रख दिए हैं, इस्लामी गीत, सूफिया ने रख दिया है क्लासिकल म्यूजिक, हाँ, और जहाँ झूमते हैं, थरकते हैं, हाँ, गोल घूमते हैं, पता नहीं इतनी देर कैसे घूमते हैं, उनको चक्कर भी नहीं आती है, शायद आदत उनकी हो जाती है। उन्होंने महफिल सिमा मुनाकिद किया तो बहुत सारे लोग वो हाजिर हुए जो चोरी, कत्ल, डकैती, ऐसे शराब नोशी करते थे, और बहुत सारे लोगों ने तौबा किया उस महफिल में, और बेनमाजी नमाजी बन गए, चोर और जक़ात न देने वाले चोर चोरी से बाज आ गए, जक़ात न देने वाले जक़ात देने लगे, और शुबहात से बचने लगे, और फराइज अंजाम देने लगे, और बुरे कामों से बचना शुरू किया। तो सवाल किया गया शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमहुल्लाह से, तो क्या इस बुजुर्ग के लिए बार बार ऐसी महफिल मुनाकिद करना सही है ताकि लोग गुनाहों से बच जाएं, ताकि लोग गुनाहों से बच जाएं? तो कहते हैं बुजुर्ग ने जो कवाली की जो दावत दी इसलिए भी दी कि इसके बगैर कोई इशारा नहीं था, इसके बगैर कोई इशारा नहीं था लोगों को सुधारने का, लोग आते नहीं थे। तो बुजुर्ग ने चाहा कि अच्छा चलो कवाली की महफिल सजाएंगे, लोग आएंगे, तौबा करेंगे और कामयाब भी रहे अपनी बात में। तो क्या ये इस तरह दावत देना, दावा करना मुमकिन है कि कवाली की महफिल में दावा का काम करें, ऐसा क्या मुमकिन है? तो शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमहुल्लाह से जब पूछा गया तो
तो शेख ने उसका जवाब दिया, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, बेशक अल्लाह ताला ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिदायत और दीन देकर भेजा है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत के लिए दीन को मुकम्मल कर दिया है और मखलूक को हुक्म दिया कि अपने दीन के इख्तलाफी मसाइल अल्लाह और उसके रसूल की तरफ लौटाएं। जो लोग किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल को अपना हिर्ज़ा बना ले, अल्लाह का तकवा शियार अलिया इसकी कामयाब, अल्लाह के तकवे को इख्तियार, अल्लाह ताला का तकवा शियार अलिया उसकी कामयाब जमात उसके गालिब लश्कर में से होगा। तो इसीलिए शेखुल इस्लाम इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह ने इसका जवाब देते हुए फरमाया, अस्सुन्नह, इसी कौल यहां नकल किया उन्होंने कि इमाम मालिक वगैरह कहा करते थे, अस्सुन्नतु कसफीनति नूह, सुन्नत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती है, मन रकबहा नजा, जो सुन्नत अपना लेगा बच जाएगा, वमन तखल्लफ अनहा गरिक, जो सुन्नत से पीछे हट जाएगा वो डूब जाएगा। तो जो सुन्नत ही बन जाता है, सुन्नत पर चलने लगता है तो अपने आप को बचा लेता है। जब आपने ये बात जान ली तो ये जवाब है शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह का, तो ये भी मालूम हो गया कि जिस चीज से अल्लाह ताला गुमराहों को हिदायत देता है, कौन सी चीज से गुमराह लोग हिदायत पाते हैं, भटके हुए लोगों को राह मिलती है, गुनहगारों की तौबा कबूल फरमाता है, वो तमाम बातें कुरान और हदीस में बयान कर दी गई हैं। कुरान जिसको देकर अल्लाह ताला ने अपने नबी के पास जिब्रील अमीन को भेजा, तो जब ये चीज वाज़ेह हो गई कि सारी बातें कुरान और हदीस में मौजूद हैं, तो ये जो बुजुर्ग उन्होंने जो किया, कबीरा गुनाहों पर इकट्ठा होने वाले तौबा कर लें, लेकिन उसके लिए ये चीज मुमकिन ना हो सकी सिवाय बिदात के तरीके के। अगर वो कुरान और हदीस के मुताबिक लोगों को जमा करते, लोग तौबा कर लेते तो सही बात थी, लेकिन लोग जमा नहीं हुए तो उन्होंने एक नया तरीका ईजाद किया, कवाली मजलिस सिवा उन्होंने शुरू की। तो इस तरह का काम करना ये बुजुर्ग का इस बात की दलील है कि वो बुजुर्ग उन शरई तरीकों से जाहिल और लाइल्म हैं जिनसे गुनहगारों को तौबा करने की तौफीक नसीब होती है। गुनहगारों को तौबा करने की तौफीक किससे नसीब होती है? कुरान से या हदीस से, या इनसे आजिज व बेबस हैं, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और ताबईन रज़ियल्लाहु अन्हुम व रहमहुम उनसे कहीं बदतर लोग, यानी सहाबा की जो जमात थी उसमें भी शराब पीने वाले थे, जिना करने वाले थे, यानी काफिरों फासिकों और नाफरमानों को शरई तरीकों से दावत दिया करते थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वही कुरान उनको पहुंचाया, अल्लाह के नबी के हादीस वो सुनकर शराब पीना छोड़ देते हैं, जिना छोड़ देते हैं, डकैती छोड़ देते हैं। तो अल्लाह ताला ने सारे लोगों को हिदायत दी, सारे सहाबा को हिदायत दी, कहा कि अल्लाह ताला उन सारे सहाबा से खुश हो गया। तो शेखुल इस्लाम इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह का जवाब यह था कि उन्होंने जिस तरह की कवाली की महफिल जमा कर लोगों को हिदायत देना चाहा, वो दावत का तरीका सही है कि गलत? हाँ, गलत। तो इस बिदाती तरीके पर जरा गौर करें और इसका इस तरीके से मुआजना न करें जिस पर आजकल बास दाई लोग और बास फिरके चल रहे हैं और उसे दावती मनाहिश कहते हैं, जैसे गेंद खेलना। नहीं, हम लोग अगर कोई ऐसा के दावत के लिए कोई ऐसा क्या बोलेंगे उसे, कोई नया गेम एक ईजाद करें, ऐसा कुछ रखें, या सॉन्ग्स गाने हैं ड्रामे करना, या इस्लामिक सॉन्ग्स जैसे कहते हैं, और तफरीही टूर्स और किस्से कहानियां वगैरह, इसे हम दावत का ये बना सकते हैं क्या? नहीं बना सकते, सही माने में इसको हम नहीं बना सकते हैं। तो अल्लाह ताला ही मददगार है
इसी हाँ, अगर ये चीजें सुन्नत में अगर पाई जाती है तो फिर तो बात अलग है, लेकिन सुन्नत में दावत दीन के लिए सारी चीजें सुन्नत में कहीं हमारे पास नहीं है। अगर हम इस तरह के नए तरीके शुरू करेंगे तो खुद भी वाया होंगे और दूसरों को भी वाया कर देंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, मन अहदथ फी अम्रिना हाजा मा लैस मिन्हु फहुवा रद्द, जिसने हमारे दीन में कोई नई बिदात ईजाद की है तो वो मर्दूद है। तो यहां ये लिखते हैं कि कुछ नए वसाइल वजूद में आ गए हैं, वसाइल के माने तरीके, दावत के जो तरीके होते हैं जो पहले मौजूद नहीं थे, जैसे लाउड स्पीकर है, ये कैमरा है, पहले था नहीं था, अखबारात हैं, मैगजीन हैं, इसी तरह नए नए फजाई नशरियात के वसाइल हैं, ये सारी चीजें इस्तेमाल कर सकते हैं जिससे दावती उमूर में इस्तेफादा किया जाता है, उन्हीं मनाहिज नहीं कहा जाता। अब अगर कोई पूछे कि कैमरा ये भी तो गलत है, तो ये मनहज नहीं है, मनहज वो है जो दावत का मनहज किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल में बयान किया गया है, तौहीद है, रिसालत है, वो सारी चीजें। तो क्योंकि मनाहिज की वजाहत अल्लाह ताला ने अपने फरमान में कर दी है, मनहज क्या है, दावत का मनहज क्या है, कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने बता दिया है, उदउ इला सबील रब्बिका बिल हिकमा वल मौइज़तिल हसना वजादिलहुम बिल्लती ही अहसन। ये मनहज, आज कोई भी अगर आपसे पूछे दावत का मनहज क्या है, अल्लाह ने इस सूरत में सूरत नहल आया नंबर 125 अल्लाह ने बता दिया, आप अपने रब के रास्ते की तरफ लोगों को हिकमत और बेहतरीन नसीहत के साथ बुलाइए, यानी अल्लाह ताला के रास्ते की तरफ आप बुलाते हैं तो बेहतरीन अंदाज में बुलाइए और उनसे बेहतरीन तरीके से गुफ्तगू कीजिए, जैसे अल्लाह ताला ने सूरत यूसुफ आयत नंबर 108 में भी अल्लाह ताला ने फरमा दिया, قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني سبحان الله وما أنا من المشركين। इसमें मनहज हमारा क्या है, तरीका है, दावत का तरीका है कि कैसे हम लोगों को दीन की तरफ बुलाएं। इसी तरह तो दो आयतें हमने पढ़ी थी नहीं, एक सूरत नहल आया नंबर 125, सूरत यूसुफ आया नंबर 108, ये दो आयतें हमेशा याद रखें, ये मनहज के तौर पर है। इसलिए कि आज मनहज मनहज लोग ज्यादा बोलते हैं, तो बोलने वाले को पता है नहीं पता, हमको नहीं मालूम, लेकिन हम जो पढ़ रहे हैं उसे हम तो याद रख रहे हैं। तो इसी तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में मक्के मदीना में लोगों को दावत देने में बहुत कुछ नमूने मौजूद हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसे दीन की दावत दी, काफिरों को दावत दिया, मुशरिकों को दावत दिया, मदीने की यहूदियों को दावत दिया, कैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत दी, अल्लाह ताला ने मुख्तसर सा कुरान में कह दिया, लकद कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, लकद कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, यकीनन तुम्हारे लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में बेहतरीन नमूना है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसे कुछ दावा किया है उसी दावत के तरीके को हम अपनाएंगे इंशाअल्लाह। तो ये जवाब है कि क्या सवाल था हमारा, दीन की दावत देने के लिए जो तरीके हैं वो अल्लाह और उसके रसूल की तरफ से हैं या हम अपने तौर से उसमें कुछ रद्दो बदल कर सकते हैं, तो बोला कि नहीं कर सकते हैं, वैसे ही करेंगे जैसे अल्लाह और उसके रसूल ने हमको बतलाया है। तो इस तरह से वो सारी चीजें, चाहे वो गेम्स हों, चाहे टूर्स हों, ये सारी चीजों को इन्होंने क्या कर दिया है, इस मनहज में ये भी शामिल नहीं है। तो इसी तरह एक और सवाल हमारे साथ है, पंदो नसीहत का सही मनहज क्या है। पंदो नसीहत का मतलब, आज ये भी बहुत जरूरी है, किसी आदमी को हम नसीहत करना है तो क्या करना है, आइंदा जुमा हफीज यामे मेंबर पर बोलना नहीं, क्या करना, किसी आदमी को नसीहत करने का सही मनहज क्या है। एक आदमी बिगड़ा हुआ है, ये किसी आदमी के ताल्लुक से हम बोलना चाहते हैं, क्या करेंगे, किसी मेंबर से या किसी यूट्यूब चैनल में
या कोई क्लिप कैमरे के सामने बैठ के वो ऐसा या ऐसा ऐसा बोलेंगे। तो क्या मेंबरों पर सवाल ये है कि शेख हफीज़ुल्लाह से सवाल किया गया, क्या मेंबरों पर उनके बुरे कामों की तशहीर की जाएगी? तशहीर कहते हैं पब्लिसिटी। मेंबर पर बैठकर उन्होंने 70 साल के हो गए, मैं 20 साल का होगा, ऐसा कुछ बोल सकते क्या? अच्छा, या फिर उन्हें राजदाराना नसीहत की जाएगी, क्या करेंगे सीक्रेटली जाके, भाई तुम्हारे अंदर ये बुराई है, ये खामी है, ये नक्स है, आप इसकी इसलाह कर दें। कैसा बोलाओ? प्राइवेसी में, तन्हाई में, सीक्रेट उनको बोलेंगे। तो इस मसले में सही मनहज की वजाहत क्या है, इसके बारे में आप एक्सप्लेन करें, तशरीह करें। ये सवाल शेख हफीज़ुल्लाह से किया गया कि किसी बुरे आदमी की बुराई को हम क्या करें। तो उसका जवाब उन्होंने कहा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा कोई मासूम नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लम मासूम है, अलइस्मा वो अम्बिया के लिए है, अल्लाह ताला ने नबी सल्लम को मासूम करार दिया है। हम सब पापी हैं, आपसे पाप होता है, मुझसे पाप होता है। तो मुस्लिम रूलर्स जो भी हैं, चाहे वो जमात का अमीर हो, चाहे मस्जिद का मुतवली हो, चाहे इस्लामिक कंट्री का बादशाह हो, उससे कुछ क्या हो सकता है? गलतियां हो सकती हैं, गलतियां हो सकती हैं। जमात का अमीर दूध का धुला हुआ नहीं है, हाँ? कोई भी ऑर्गेनाइजेशन का बड़ा है, उससे भी गलतियां हो सकती हैं। और इसमें शक नहीं कि उनकी यहां गलतियां हैं, वो मासूम नहीं है, लेकिन हम उनकी गलतियों में, गलतियों को उनकी तशहीर, पब्लिसिटी, बेइज्जती और उनकी इताअत से हाथ खींचने का सबब नहीं बनाएंगे। हम नहीं बोलेंगे अरे हम आपकी बात नहीं मानते हैं, हम आप क्योंकि आपके अंदर ये खराबी है, आपकी बात हम नहीं मानेंगे, पहले आप सुधर जाओ, बाद में हम ना सुधारो, ऐसा बोल सकते क्या? देखिए, यहां तक कि अगर वो जुल्म और ज्यादती भी करें, अगर वो जुल्म और ज्यादती भी करें तब भी क्या नहीं कर सकते हैं? हम उनसे हाथ नहीं खींच सकते हैं, उनसे हम लोग दूर नहीं जा सकते हैं। और नाफरमानी भी करें जब तक कि खुल्लम खुल्ला कुफ्र ना करें, अगर सामने वाला अगर कोई कुफ्र कर लेता है, जिसे कुफ्र बुआह यानी खुल्लम खुल्ला कुफ्र, जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात का हुक्म दिया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये चीज साबित है, अगरचे उनके यहां गुनाह और मासी और जुल्म और ज्यादती पाई जाती, अगर सामने वाला अमीर है, रूलर है, मुतवल्ली है, जुल्म और ज्यादती करता है, क्योंकि उनके इताअत तब भी आप क्या करेंगे? उनकी बात मानेंगे। उनकी इताअत पर कायम रहने में इज्तिमाईयत है, आप उनकी बात सुनते रहेंगे तो सारे मिलकर चलेंगे, कोई फितना फसाद नहीं होगा। मुसलमानों का इत्तेहाद और मुसलमानों की ममालिक की हिफाजत और सलामती, ये सारी चीजें क्या होंगी? बाकी रहेंगी, कोई फितना फसाद रोनुमा नहीं होगा। अगर हम कहते हैं कि नहीं हम उसकी बात नहीं मानेंगे, तो फिर वहां से फितना फसाद शुरू हो जाएगा। एक लंबी शरह इन्होंने लिखी है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, मर्रा मिनकुम मुनकरन फलयुगय्यिरहु बियदिह, अगर आप कोई बुराई देखते हैं तो अपने हाथ से क्या करें? उस बुराई को रोकने की कोशिश करें। फइन लम यस्तति फबिलिसानी, अगर हाथ से नहीं रोक सकते तो जबान से रोकें, जबान से भी कुछ नहीं कह सकते तो दिल से बुरा जाने, वज़ालिका अज़ाफुल ईमान, ये कमजोर तरीन ईमान है। तो तुमने से जो भी कोई बुराई देखे उसे अपने हाथ से बदल दे अगर उसकी ताकत हो, और अगर उसकी ताकत हाथ से बदलने की ना हो तो जबान से भी ना हो तो दिल से, और ये ईमान का कमजोर तरीन दर्जा है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों की तीन किस्में बताई हैं, वो जिसे अपने हाथ से बुराई खत्म करने की ताकत हो, ये साहिब इख्तियार है यानी हाकिम और वली अमर, या जिन कमेटियों उमरा और कायदीन को जिम्मेदारी सौंपी जाए, हाथ से रोकेंगे, हाथ से बुराई को खत्म करेंगे, जिनकी जिम्मेदारी है। नंबर दो, आलिम दीन, जिसके पास पावर नहीं है, हाँ,
वो हिकमत और अच्छी मौइज़त के जरिए से बयान व वजाहत और नसीहत के जरिए से हकीमाना अंदाज में जबान से लोगों को समझाए कि गलत है। नंबर तीन, जिसके पास न नॉलेज है न पावर है, क्या भी नहीं है, आम पब्लिक है, ऐसा शख्स अपने दिल से मुनकर का इनकार करे, यानी उस बुराई से नफरत करे और उसके करने वालों से बुग्ज रखे और उनसे दूर रहे। तो ये सवाल का मतन मैंने पढ़ लिया है, इसके बारे में शरह है, शरह उसका वो इंशाल्लाह हम खत्म करेंगे। शरह अगर पढ़ लेते हैं तो बाहर कितना टाइम हमारे पास है, 20 मिनट है, तो शरह एक बार इसको पढ़ लेते हैं। शरह क्या है इस सिलसिले में, ये देखिए, शरह भी इतनी लंबी है शायद खत्म ना हो। तो जवाब में इन्होंने कहा कि मुस्लिम हुक्मरानों, हमारे पास तो मुस्लिम हुक्मरान या नहीं है, नहीं हम, लेकिन इल्म के लिए तो पढ़ लेना चाहिए, इसलिए कि हमारा भी कभी अमीर साहब से, कभी मुतोली साहब से, कभी हमारे घर के बाप, हमारे जो अब्बा हैं जो हमारे ऊपर हैं, बड़े लोगों से हमारा ये हो जाता है। तो ऐसे सारे लोगों के बारे में क्या है, तो मुस्लिम हुक्मरानों के बारे में अहले सुन्ना वल जमा का यही अकीदा है। क्या अकीदा है, हम अपने हुक्मरानों, हमारे जो रूलर हैं, और मामलात और अल्लाह, हमारे जो हुक्मरान हैं, हुक्मरानों और मामलात के जिम्मेदारों के खिलाफ बगावत के कायल नहीं, ये तो हमारा अकीदा है। गरचे वो ज्यादती करें, कितना ही ज्यादती क्यों ना करें, हम उनकी बगावत के कायल नहीं हैं, हाँ, और ना हम उन पर बददुआ करते हैं। किसी मुस्लिम रूलर के ऊपर हम क्या नहीं करेंगे, बददुआ भी नहीं करेंगे। और उसके बाद साथ साथ उन्होंने कहा, और ना ही उनकी इताअत से हाथ खींचते हैं, बल्कि उनकी इताअत को अल्लाह ताला की इताअत का हिस्सा समझते हुए, हम ये समझते हैं कि हम इनकी बात मानते हैं तो अल्लाह ने हुक्म दिया है। जब तक, कब तक बात मानना है, खुल्लम खुल्ला कुफ्र ना करें, किसी कुफ्र का हुक्म ना दें, तो हम उनकी, हम लोग आफियत की दुआ करते हैं। तो इस जैसी इसी मानी की बातें शेख अब्दुल अजीज बिन अब्दुल्ला बिन बास रहमतुल्लाह की जानिब से उनके दुरूस में भी बार बार बताई जाती है। और यहां उन्होंने लिखा है कि उबादा बिन साबित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की एक हदीस है, कहते हैं, दआना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फबायअनाहु अला सम्अ वत्ता फी मनशतिना व मकरहिना व उसरिना व युसरिना वाथरह आलेना। कहते हैं नबी करीम सल्लम ने हमको बुलाया तो हमने नबी सल्लम के हाथ पर बैत की, हम अपनी चुस्ती में, नागवारी में, आसानी और परेशानी में, और अपने ऊपर तरजीह के बावजूद अल्लाह के नबी सल्लम की इताअत करेंगे, हम मामलात के जिम्मेदारों हुक्मरानों से नहीं झगड़ेंगे। अल्लाह के नबी सल्लम से इस बात पर हमने बैत की। आपने फरमाया अगर जो तुम्हारे ऊपर है अगर वो खुल्लम खुल्ला कुफ्र करता है तो तब उसकी बात मानना जरूरी नहीं। अच्छा, और वो कुफ्र करता है उसके लिए तुम्हारे पास क्या होना चाहिए, दलील होना चाहिए। अब इन्हें क्या हर चीज आने गई, तुम्हारी बात मैं नहीं मानता भाई, तुम्हें कुफ्र कर दे, कुफ्र करने के लिए क्या होना चाहिए, दलील होना चाहिए। ये देखिए, वाइन वायता, अगर तुम्हारा ख्याल हो कि मामले में तुम्हारा भी हक है तो तुम भी उस गुमान पर अमल ना करो बल्कि सुनो और मानो यहां तक कि इताअत से निकले बगैर वो हक तुम्हें मिल जाए। तो कभी भी मुखालफत हरगिज नहीं मोलनी दिखा। वाइन अकलू मालक, बड़े लोगों की इताअत और फर्माबरदारी जो आपके ऊपर है कब तक करना है,
अगर वो तुम्हारा माल खाएं और तुम्हारी पीठ पर मारे वज़रबू वहरक, तब भी आप क्या नहीं करेंगे, उनके अगेंस्ट में नहीं जाएंगे। अभी आखिरी सिर्फ घूर को देखे तुझ क्या करते हैं, हमें फतवा दे डालते हैं। इससे शेख हाफिज़ुल्लाह का इशारा अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की अनुमा की हदीस की तरफ है। वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं कि आपने फरमाया, मर्रा मिन अमीरिही शैअन यकरहुहु फलयस्बिर अलैह, देखिए, फइन्नहु मन फारकल जमाअ शिबरन फमात इल्ला मैततन जाहिलिया, जो अपने अमीर की जानिब से कोई चीज देखे, यानी अपने अमीर, अब कोई भी तुम्हारा अमीर है उसकी तरफ से तुम ना जरा कह की नाराजगी है, तो उस पर सब्र करें। क्या करना, हमें एक नई जवाब नहीं बना लेना हमें। अब यह क्या होता, अच्छा एक शेख साहब वो फतवा दिए कि हमें वो फतवा क्या करेंगे, हलाल को बोलेंगे, तब बीच क्या होगा, वो पूरे लोग हमारे साथ आ जाएंगे, इन्हों हराम बोले नहीं, मैं क्या बोलता हूं हलाल, अजीब। فَإِنَّهُ مَنْ فَارَقَ الْجَمَاعَةَ شِبْرًا فَمَاتَ إِلَّا مَاتَ مَيْتَةً جَاهِلِيَّةً, जो अपने अमीर की जानिब से कोई चीज देखे जो उसे नागवार हो तो उस पर सब्र करे, क्योंकि जो जमात से एक बालिश्त भी जुदा होकर मरेगा जाहिलियत की मौत मरेगा। क्या मरेगा, जाहिलियत की मौत मरेगा। अनस इब्न मालिक रज़ी अल्लाहु अन्हु की हदीस की तरफ इशारा है, अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال انكم سترون بعدي, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम मेरे बाद, यानी इस हदीस में फरमाते हैं मेरे बाद तरजीह और कुछ ऐसी बातें देखोगे जो तुम्हें सख्त नागवार होंगी। हाँ, लोगों ने पूछा अल्लाह के रसूल तो आप हमें क्या हुक्म देते हैं, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उन्हीं उनका हक अदा करना, अपना हक अल्लाह से मांगना, तुम इन्हीं कहो कि अपना हक क्या करो, अल्लाह ताला से मांगो। ये देखिए, अल्लाह अकबर, अपना हक क्या करो, अल्लाह ताला से मांगो। तो लेकिन एक सवाल हमारे पास ये भी आता है, हम ये नहीं कहते कि हुक्मरानों से सरजद होने वाली गलतियों पर खामोशी इख्तियार की जाए, हम बोलते हैं भाई क्या करे तुम्हें क्या रहो, खामोश हो, उनका इलाज करना। इलाज करने के तरीके क्या है, मुख्तलिफ है, मुनासब तरीके से इलाज किया जाए, मसलन उन्हीं राजदाराना नसीहत की जाए या खतो किताबत किया जाए, उठाते ही तुम्हारे फेसबुक पेज में डाल डालो, तुम्हारे यूट्यूब में एक ये बना को डाल डालो, तुम्हारे वाल में इसे कर डालो, ऐसा नहीं। किसी से गलती होती है, इंसान है, तो आप उसे राजदाना तरीके से नसीहत कीजिए, या उनको प्राइवेट मैसेज भेजिए कि आपसे गलती हुई है, हाँ, तो उसके बाद इस तरह न लिखा जाए जैसे आजकल लिखा जाता है, उस पर बहुत सारे लोग दस्तखत करते हैं और फिर उसे लोगों में बांटा जाता है, एक पेपर लिखते हैं भाई फला मौली साहब ये गलती करे, नीचे पूरे दस्तखत करो, सबको डिस्ट्रीब्यूट करो, ऐसा नहीं होता, ये जायज नहीं है। बल्कि उन्हें राजदाराना खत लिखा जाए जिसमें नसीहत हो, हाँ, तो इसीलिए कहते हैं। इसके बाद एक और चीज है, उन्होंने बताया बहुत जरूरी चीज है, इसे कहते हैं आंदोलन। क्या आंदोलन, बोलते नहीं मालूम, या अल्लाह, स्ट्राइक, स्ट्राइक, धरना, धरना देना, आरपाटम, क्या बोले से आरपाटम, अब अच्छे समझ में आएगी, समझ में आए शायद, अच्छा आरपाटम। तो ये इसके ताल्लुक से क्या है, तो कहते हैं ये मुजाहिरे काफिरों का तौर तरीका है, इसे भी एक हजरत हमारे पास है जायज करार देते हैं, वो जाते भी, तो हमारे पास इसमें ये सब काफिरों का तौर तरीका है, मुसलमानों से उसका कोई ताल्लुक नहीं, ये मुसलमानों का तरह, लोग हमसे पूछते हैं तो हम बोलते हैं कि भाई जायज नहीं, ना ही दीन से उसे कोई सरोकार है, इससे सिर्फ कत्ल, खून रेजी, और ऐसा होता भी है आरपाटम में, कभी पुलिस फायरिंग हो जाती है तो मौली साहब पीछे रहते, सामने जो होते हैं बेचारे
हाँ, ये जो इस पर उकसाने वाले साहब क्या होते हैं, वो सब पीछे होते हैं। तो ऐसा भी होना चाहिए वाकई, अगर सही है तो हम बोलेंगे आप आई आगे रहे, जैसे इब्न तैमिया रहमहुल्लाह बहुत सारी जगहों पर आगे थे, वो अगर वो सही तरीके से था। अच्छा, इससे महज कत्ल खून रेजी, इज्जत व नामूस की पामाली, इज्जतें लूटी जाती हैं, खून रेजी होती है, और सुन्नत और अहले सुन्नत पर जबर व तसल्लुत जन्म लेता है, तो ये लोग आखिरत की फिक्र नहीं करते हैं, नौजवानों को भड़काते हैं, इश्तियाल अंगेजी बयानात देते हैं, और फिर नतीजा होता है कि जवान बच्चे जेल की सलाखों के पीछे चले जाते हैं। तो ऐसे लोगों की फितरों में नहीं आने चाहिए। तो हुक्मरानों को नसीहत करने का सलफी मनहज यही है कि उन्हीं राजदारी में हो, रियाकारी से दूर हो, अल्लाह ताला कबूल करेगा, तो अल्लाह ताला से भी उसका अजर मिलेगा इंशाअल्लाह। तो इस सिलसिले में इसके बरखिलाफ कापियां लिख कर लोगों में बांटना ये सब जायज नहीं है, और इसी तरह मेंबरों पर तकरीरें करना कि फलां से ऐसी गलती हुई है, ऐसी सारी चीजें सही नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अद्दीन व नसीहा, दीन क्या है, नसीहत है, खैर काही का नाम है। अद्दीन व नसीहा, कुलना लिमन या रसूल अल्लाह, قال لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़ी तफसील से बताया। उसके बाद और एक हदीस जिसको हमने यहाँ कहा, इन अल्लाह यरवा लकुम थलाथन अन तअबुदूहु व ला तुशिकु बिही शैया व अन तअतसमु बिहब्लिल्लाह जमीअन व ला तफरकु व अन तुनासिहु मन वल्लाहु अल्लाह अमरकुम। इस सिलसिले में कहते हैं, अल्लाह ताला तुम्हारे लिए तीन बातों को पसंद फरमाता है, एक ये कि तुम उसकी इबादत करो, उसके साथ किसी को शरीक न करो, और एक कि तुम सब मिलकर अल्लाह की रस्सी को खूब मजबूती से पकड़ लो और टुकड़ियों में न बटो, और एक कि तुम उनके साथ खैर काही का मामला करो जिन्हें अल्लाह ताला ने तुम्हारे मामलात का जिम्मेदार बनाया है। तो यहां यही बताते हैं कि जो अगर बड़े लोगों से गलती हो जाती है तो कैसे नसीहत करना, राजदारी में उनको समझाना, उनके ताल्लुक से इश्तिहार नहीं बांटना, वाल पे नहीं लिखना, व्हाट्सएप पे नहीं जाना, और यूट्यूब पे क्लिप नहीं बनाना, ये सब मनहज हमारे सही इसके ये ही और मनहज के बिल्कुल खिलाफ भी है। आप उनको राजदारी से खत लिखें, बात करें, ये करें, लेकिन इसका ये मतलब भी नहीं कि आप गलतियों पर खामोश रहें। तो बहुत सारी बातें और भी हमारे साथ हैं, इंशाअल्लाह आइंदा दर्स में और भी बड़ी तफसील के साथ ये बता रहे हैं। अल्लाह ताला हम सबको सही तौफीक अता फरमाए, आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।